वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो आज हम कहाँ हैं? चलो मैं बताता हूँ हम कहाँ। आप बताएं प्लीज। आज हम हैं कनेरी वॉफ लंदन में। ये सबसे बड़ा बैंकिंग का इधर हब है, हेडक्वार्टर्स इधर बैंक के जो इंटरनेशनल सब बैंक्स हैं। तो ये जनवरी में एक इधर विंटर लाइट्स होती हैं एवरी ईयर फॉर 1 वीक। हम वो लाइटिंग देखने आए हैं। तो इधर खूबसूरत जगह है वैसे भी ये कनेरी वॉफ। तो लेकिन हम आज लाइटिंग देखने आए। हाँ, फर्स्ट टाइम आए हैं हम पहले कभी भी नहीं आए, तो हमने सोचा आप लोगों को भी अपने साथ लेकर चलते हैं और आपको दिखाते हैं ये विंटर लाइट्स। तो आप हमारे साथ चलिए, हम आपको विंटर लाइट्स दिखाते हैं। लेकिन साथ के साथ एक चीज़ अपडेट करें, बहुत सर्दी है, नहीं बहुत ज़्यादा सर्दी है। तो लेट्स गो टुगेदर, चलें। They'll get to that point, don't worry. Oh, sorry. No, but I've got to get through first. Sorry, guys. ये हम ब्रिज के ऊपर से जा रहे हैं। मैप दिया है जिसमें अराउंड 26 लाइट्स हैं, डिफरेंट डिस्प्ले हैं लाइट्स की, जो 8 डिस्प्ले हैं। तो हमको वो सारी ढूंढनी है। इस वक्त हमको टोटल 3 मिली है। हाँ जी, टोटल 3 मिली है। तो हम इस वक्त ब्रिज में खड़े हैं और पीछे हमारे वाटर डिस्प्ले होना चाहिए, लेकिन अभी तक वो बना नहीं है। होगा भी, हाँ होगा भी नहीं, जो हालात है नहीं होगा। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो मज़ा नहीं आया, मोटे को मज़ा नहीं आया, लेकिन बहुत खूबसूरत डिस्प्ले है। नहीं, खूबसूरत है, खूबसूरत है हाँ, लेकिन मज़ा नहीं आया। लेकिन हम आपको अभी दिखाते हैं, अगर पानी में आया तो दैट्स वेरी गुड, अदरवाइज विल शो यू अ फ्यू मोर। सर्दी बहुत है, इसकी वजह से हम शायद जल्दी यूज़ कर रहे हैं, है ना। बहुत सर्दी है, तो ज़्यादा देर तक हम सारी लाइट्स नहीं मिलेंगी, 26 तो नहीं मिलेंगी, 5-6 ही मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। तो ये हमारे पीछे सिटी बैंक है। So see you in a bit. ये है सीड ऑफ लाइफ। पता नहीं आपको मेरी आवाज आ रही है कि नहीं आ रही। बहुत सर्दी है, अब चलने की तैयारी करें कि कुछ और ढूंढनी है। हाँ, तो कुकड़ी बन गए, या चिकन, रूस्टर, चिकन, कुकड़ी, मुर्गी, बटेरा, कबूतर। हम बन गए हैं सर्दी में, बहुत सर्दी लग रही है। बच्चियाँ तो पीछे खेल रही हैं, बट बहुत खूबसूरत जगह, लेकिन बहुत
हमारा सफ़र यहाँ पर ही इख्तिताम होता है। अगर हमें कोई और लाइट मिलती है ऑन द वे बैक तो हम आपको दिखा देंगे, वरना वी ओनली फाउंड 5 आउट ऑफ द 26। बाकी आप अपने अपने शहरों में खुद घूम लीजिए। हाँ तो हाँ जी, जितना हम सर्दी में बहुत सर्दी लगती है तो क्योंकि सारी आउटसाइड है ना, तो मेरे से बात भी नहीं हो रही है सर्दी के मारे। ओके बाय। Hot chocolate, ice cream and brownies. Yeah, ice cream and hot chocolate. Ooh. इधर लोग पागल हो गए हैं, बॉल्स फेंक फेंक के। धुआं सारा कहाँ गई पता नहीं। धुआं, are you enjoying it? चलो, these are the balls. ये बॉल्स हैं और लोग उठा उठा के फेंक रहे हैं। ये मैंने ली एक बॉल and I'm gonna throw it as well. So I stayed. You missed me there. He's just throwing it on me now. So, oh my god. I'm gonna throw one there. Oh, one on my mobile. So how is it, girls? You're enjoying it? Yeah? You're enjoying it, girls? Oh, this is ridiculous. I didn't know they had this thing here. But that is so much fun. वाओ, कितना मजा आ रहा है। मजा आ रहा है। क्या कर रहा है, मेरे ऊपर बॉल फेंक रहा है। ज़ारा, how is it? It's good. Dua and Mota Vora. Hi Mota. And I'm gonna do another lot of balls. Oh my God, मेरे फोन पे गिरने लगी थी। But मैं all covered up हूँ।
मेरे को 2 दफा बॉल लगी है मारे। मैंने अपना हुड ऊपर कर लिया। आई एम जस्ट इनसाइड माय हुड ताकि मेरे को लगे ही ना। This is hilarious. This is the most fun part of it. Ow! Oh my god! Girls! So it's fun there. तो ये देखिए कितनी सारी बॉल ज़मीन पे पड़ी हुई हैं। तो लोग उठा उठा के फेंक रहे हैं। तो मैंने तो अपना हुड ऊपर कर लिया है, लेकिन लोग पागल हो गए इधर लाइट्स देखकर। तो ये देख सकते हैं आप क्या हो रहा है इधर। लोग एक दूसरे को बॉल्स मारे, और ये बॉल्स प्रॉपर प्लास्टिक की हार्ड बॉल्स। कम ऑन गर्ल्स, लेट्स गो, कम ऑन दुआ, लेट्स गो, कम ऑन। तो ये बॉल है, इट्स प्रीटी हार्ड, एंड देन अगर ये आपको लगे तो फिर आई नो, बट मुझे बहुत दफ़ा लग गई है अभी। हाय मोटे यार, मेरे ऊपर Are you princess, Anna? Oh baby, oh yes, the heavy. Look front. हमें ये लास्ट लाइट मिल ही गई आखिरकार। I think the beaches, this is the best one.